आप सभी का स्वागत है रविजन फार्मिंग लीडर में। मैं रमन त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे बुजुर्ग और मेरे सभी किसान भाइयों को मेरी तरफ से राम राम। तो किसान भाइयों, आज हम आए हैं ग्राम झड़ीना, तहसील गढ़मुक्तेश्वर, जिला हापुड़, उत्तर प्रदेश, जहां पर राजा आकाश त्यागी जी का द किंग फार्म स्थित है। और ये पिग फार्म है जहां पर एक मिनी ट्रेनिंग वो हर महीने कराते हैं और वहां पर कैंडिडेट्स आकर बहुत अच्छे से ट्रेनिंग सीखते हैं। तो हम उनसे बात करेंगे और जो ट्रेनिंग लेने के लिए लोग वहाँ पर आए हुए हैं उनसे भी जानेंगे कि वो यहाँ पर ट्रेनिंग सीख के आगे फ्यूचर में क्या गोल सेट कर सकते हैं और कितना आगे बढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। राजा आकाश त्यागी जी, आपका स्वागत है रविजन फार्मिंग लीडर में। जी धन्यवाद। त्यागी जी, जैसा कि आपके यहाँ पे ट्रेनिंग चल रही है, तो जो बाहर से लोग ट्रेनिंग करने के लिए आए हुए हैं, आप उनको ट्रेनिंग में क्या क्या सिखा रहे हैं? रमन भाई, जो हमारे यहाँ पर ट्रेनी आए हुए हैं जी, उन्हें हम पिग फार्मिंग के बारे में, जो फार्म किस तरह अपना स्टार्ट करना है जी, किस तरह उसे रन करना है और किस तरह उससे हमें इनकम लेनी है, अच्छा, तो प्रैक्टिकल बेस्ड ट्रेनिंग है हमारे यहाँ पर। जी उसमें जैसे हमारे यहाँ पर फर्स्ट ऑफ डिलीवरी हो रही हैं, जी, जो हमारी मादा ब्यारी हैं वो उन्हें दिखाया जा रहा है कि किस तरह मादा ब्याती है, जी, हमें ब्याते समय क्या क्या सावधानी बरतनी है जी, और किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। जी, ब्याने के बाद में हमें पूरा पिगलेट के जैसे टीथ कटिंग करनी है, उसकी टेल कटिंग करनी है, टूंड काटना है और उसके बाद उसे वैक्सीन जो भी हम लगाएंगे, आयरन, विटामिन, ये सारी चीज़ें प्रैक्टिकल के रूप में पहले हम उन्हें करके दिखा रहे हैं और फिर उनके हाथों से हम करा रहे हैं। तो जैसा कि हम ट्रेनिंग की बात करें तो थ्योरी ज़्यादा मेन है या प्रैक्टिकल ज़्यादा मेन है इस खेल के अंदर? देखिए, प्रैक्टिकल का तो सारा खेल ही है, क्योंकि थ्योरी में तो आदमी कहीं से भी जानकारी जुटा लेता है, लेकिन जो अनुभव है जी, वो एक फार्म वाला ही दे सकता है अच्छा अनुभव। क्योंकि देखिए, हर उसमें बिजनेस में कुछ नेगेटिव चीज़ें होती हैं, कुछ पॉजिटिव होती हैं, लेकिन क्या होता है कि किताबी ज्ञान में हमें वो सारी चीज़ें नहीं मिल पाती। बिल्कुल। और प्रैक्टिकल जब आदमी करता है तो उसे कॉन्फिडेंस भी आता है। जब हम कोई चीज़ है अपने हाथ से कर रहे हैं, इंजेक्शन लगाना है, तो पहले आदमी डरता है, लेकिन क्या है कि जब वो फ्रिक्वेंटली उस चीज़ को करता है, लगातार अभ्यास करेगा, तो उसे अपने आप पर भी कॉन्फिडेंस आएगा और वो आसानी से उस चीज़ को कर सकता है। तो जैसा कि आपके यहाँ पे ट्रेनिंग चल रही है और मैं देखता हूँ कि आपके यहाँ पे एक मिनी ट्रेनिंग होती है। जी जी ऐसा होता है जैसे और कहीं ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हैं तो वहाँ पे बहुत सारे लोगों को एक साथ ट्रेनिंग दी जाती है। जी जी और आपके यहाँ पे आप बहुत थोड़े थोड़े टाइम पे, कुछ कुछ समय के बाद में थोड़े थोड़े लोगों को ट्रेनिंग देते हैं। 4 से 5 कैंडिडेट आपके यहाँ पे आते हैं, तो उसका क्या प्रभाव पड़ता है उन लोगों के ऊपर, या उससे क्या बेनिफिट है कम लोगों को ट्रेनिंग देने की? सर देखिए, हम ये चाहते हैं कि जो भी ट्रेनी हमारे पास आए वो अच्छी तरह से ट्रेनिंग ले और फुल्ली सेटिस्फेक्शन उसे होना चाहिए। जी, अगर हमारे फार्म पर ज़्यादा लोग आएंगे तो कहीं ना कहीं हमारी ट्रेनिंग प्रभावित होगी उस चीज़ से, और उसे मतलब कम समय मिल पाएगा ट्रेनिंग का। जी, अगर व्यक्ति ज़्यादा होंगे तो ट्रेनिंग करने के लिए उन्हें कम समय मिल पाएगा, एक्सपेरिमेंट करने के लिए, प्रैक्टिकल करने के लिए। तो इसीलिए हमने ये रखा है कि हम जो भी ट्रेनिंग यहाँ पे आए उसे हम अच्छी तरीके से फुल्ली सेटिस्फेक्शन के साथ भेजें और वो जिससे जाके अच्छी तरह अपना फार्म रन कर सके। तो अभी जैसे लोग आए हुए हैं यहाँ पर, जी, तो उनके लिए आपने रहने सहने का क्या प्रबंध किया हुआ है? सर देखिए, हमारा प्रैक्टिकल बेस्ड ट्रेनिंग है, तो अपना गांव में हमने उनका रुकने की अच्छी व्यवस्था करी हुई है और वो फिर अपने यहाँ डेली फार्म पर विजिट करते हैं। अच्छा, और पूरे दिन फार्म पर ही रहते हैं। अच्छा, वो अपना टाइम पूरा स्पेंड हाँ जी, फार्म पे ही करते जी, फार्म पर किस तरह से हम उन्हें फीड डाल रहे हैं, हैं? जी, किस तरह से हम उनकी डिवार्मिंग कर रहे हैं, जी, किन किन चीज़ों का हम ध्यान रख रहे हैं, क्या क्या बायोसिक्योरिटी हमने अपने फार्म पर यूज कर रहे हैं, जिससे कि कोई एंटीवायरस या कोई वायरस हमारे फार्म पर ना आ पाए। अच्छा, तो वो सारी चीज़ें देख रहे हैं। अभी जैसे एक बूम है पिग फार्मिंग का, जी, तो उस हिसाब से आप इसके फ्यूचर के बारे में क्या कहना चाहेंगे? कैसा फ्यूचर है पिग फार्मिंग का? अगर कोई इसमें आना चाहता है, हमारा किसान जो आगे से देख रहा है, उसको क्या बताना चाहेंगे फ्यूचर के बारे में? सर देखिए, होता क्या है कि आज इस वर्तमान समय में लोग बाग बहुत बड़े स्तर पर अपना काम शुरू करना चाहता है। जी, कोई भी युवा किसान है
तो वो ये चाहता है कि मैं किसी प्राइवेट फर्म में नौकरी ना करके कोई अपना छोटा बिजनेस हो या बड़ा बिजनेस हो उसे इस्टेब्लिश करूं। जी और इस समय पिग फार्मिंग बहुत बड़े स्केल पर लोग बाग करने जा रहे हैं, बहुत बूम है इस काम में, लेकिन सही जानकारी के साथ और सही मैनेजमेंट के साथ हमें ये काम करना चाहिए जिससे कि हम इसमें अच्छा लाभ ले सकें। तो त्यागी जी, आप 2 शब्द में ये बताइए कि ट्रेनिंग लेना क्यों ज़रूरी है और कितना ज़रूरी है? सर देखिए, ट्रेनिंग लेना बहुत ज़रूरी है, चाहे ट्रेनी कहीं से भी ट्रेनिंग ले, जी क्योंकि जब तक हमें अपने बिजनेस का बेसिक ज्ञान नहीं होगा, जी अगर हमें ये नहीं पता कि हमारा जानवर अस्वस्थ है या स्वस्थ है, जी तो हम अपना फार्म किस तरह चला सकते हैं। और मैं एक बात और जोड़ना चाहता हूँ जी कि बहुत से मेरे पास फ़ोन आता है कि वो कहते हैं कि सर हमें ट्रेनिंग के साथ क्या आप सर्टिफिकेट देंगे। जी तो मैं उनसे एक बात ये कहना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश का अगर कोई भी व्यक्ति हमारे पास ट्रेनिंग करने के लिए आता है जी तो हम उनका रजिस्ट्रेशन एज अ गवर्नमेंट फर्म में या गवर्नमेंट ट्रेनिंग पर हम उनका रजिस्ट्रेशन कराएंगे, जी जिससे कि वो प्राइवेट ट्रेनिंग तो अच्छा ज्ञान हमसे लेगा ही, बिल्कुल। और उसके बाद में निशुल्क ट्रेनिंग वो अलीगढ़ में जो अपना सरकारी संस्थान है वहाँ से निशुल्क रूप में ट्रेनिंग ले सकते हैं और वहाँ से वो अपना सर्टिफिकेट और ये सब चीज़ें प्राप्त कर सकते हैं। अच्छा, जैसे आपने सर्टिफिकेट के बारे में बात करी, जी तो मुझे और जो आगे से देख रहे हैं उनको ये डिफाइन करके बताएं कि सर्टिफिकेट की कुछ इम्पोर्टेंस है इस खेल के अंदर या नहीं है? देखिए, होता क्या है कि मतलब इससे कुछ बेनिफिट्स हैं, अलग से एडिशनल बेनिफिट हैं इसके कुछ? रमन भाई, होता क्या है कि अगर हमारे पास सर्टिफिकेट है जी, तो अगर हमारी राज्य सरकार या केंद्र सरकार के द्वारा अगर सूअर पालन पर कोई विशेष योजना आती है जी, तो उसका लाभ हम अच्छी तरह ले सकते हैं। अच्छा, और लोन मिलने में भी, इसमें अगर हमें बैंक के द्वारा लोन लेकर कोई अपना कार्य शुरू करना है जी, तो कहीं ना कहीं सरकारी सर्टिफिकेट एक बड़ा रोल अदा करता है। अच्छा। जी तो त्यागी जी, जो कैंडिडेट्स आपके यहाँ पे ट्रेनिंग लेने आए हुए हैं, जी हम उनसे भी बात करेंगे। भाई साहब, आपका स्वागत है रविजोन फार्मिंग लीडर में। तो भाई साहब, आपका नाम क्या है, सबसे पहले ये बताइए आप। सर हमारा नाम है रामबख्श रावत। तो कहाँ से आए हैं सर आप? गांव हमारा पड़ता है स्कूल बाजार, जी, डिस्ट्रिक्ट अमेठी। अच्छा। तो सर, इससे पहले ट्रेनिंग लेने से पहले आप क्या कर रहे थे? सर हम एक भट्ठे का व्यवसाय कर रहे थे। अच्छा, आपने ईंटों का भट्टा लगाया हुआ है। जी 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 तो जैसे ईंटों का भट्टा आपने लगाया हुआ है, जी जी। तो उससे हट के आप ये फार्मिंग में कैसे आने की सोच लिया आपने, और ये ट्रेनिंग लेने आप यहाँ पे द किंग फार्म पे चले आए? सर हम इस कारोबार के लिए 2-3 वर्ष से सोच रहे हैं, जी और सोचते सोचते हम इसको समझाए जी कि व्यवसाय ये ठीक है, कुल मिला जी। के उस हिसाब से हम व्यवस्थित होकर जी ट्रेनिंग वास्ते भाई साहब से संपर्क हुआ, जी। तो बात किए, संपर्क बनाया, आ गए। तो जैसे YouTube पे आप देखते हैं बहुत सारी वीडियो, जी जी YouTube पे पिग फार्मिंग से रिलेटेड हैं, जी तो जी। क्या मतलब YouTube पे जो वीडियो हैं उनसे समझ में नहीं आया, जो ट्रेनिंग लेना बहुत ज़रूरी पड़ गया? सर समझ में आया, जी, कुछ वाक नहीं समझ में आया, अच्छा इसलिए मैंने प्लान बनाया जी। कि हम स्वयं जाकर प्राइवेट ट्रेनिंग करें। तो मतलब ट्रेनिंग लेना जरूरी है, बिल्कुल जरूरी। YouTube पे देख के पिग फार्म नहीं चल सकता। संतुष्टि नहीं। अच्छा जी, मतलब उसको भी देना है और ट्रेनिंग भी करना है। अच्छा। तो जैसे आप यहाँ पर आए, आपको क्या क्या सीखने को मिला? यहाँ पर सर अभी तक हमको 2-3 वाक सीखने को मिले हैं, जैसे इंजेक्शन लगाना। आपने खुद इंजेक्शन लगाया अपने हाथों से? जी लगाया। कोई प्रॉब्लम हुई लगाने में? नहीं, कोई फर्स्ट टाइम दिक्कत जैसे नहीं। आपने लगाया? कोई दिक्कत नहीं, अच्छा मैं इंजेक्शन लगाया जी। और डी वार्निंग भी किया। अच्छा, डी वार्मिंग भी आपने की? जी जी। 2 क्वेश्चन हो चुके हैं हमारे। अच्छा शेष होना है। जी। और डिलीवरी वगैरह आपने देखी मादा देखी की सर, होते हुए? हाँ देखी है मैंने। तो वो कुछ डिफरेंट लगी, या जैसे कभी पहले अपने गाय भैंस आप बच्चे देती हैं वैसा ही कुछ है? वैसा कुछ है, थोड़ा थोड़ा जरूर कुछ बदलाव। सावधानी रखनी जरूरी है? हाँ, सावधानी बहुत जरूरी है। अच्छा। तो जैसे आप ट्रेनिंग अभी यहाँ पर ले रहे हैं, जी जी। तो आपने अपना फ्यूचर में, भविष्य में पिग फार्मिंग से रिलेटेड क्या गोल सेट किया हुआ है? कितना आगे जाना चाहते हैं इस लाइन के अंदर? अब सर इच्छा तो है ही है जी। आगे जाने की। फिलहाल हम मेहनत से, जी अपने हिम्मत से जी। इस कारोबार को आगे करना चाहते हैं। अच्छा।
तो सर जो लोग सामने से देख रहे हैं उनसे आप ट्रेनिंग के बारे में क्या कहना चाहेंगे कि लेना जरूरी है या बिना ट्रेनिंग के ही हम इसको स्टार्ट कर सकते हैं? सर ट्रेनिंग लेना बहुत आवश्यक है, जरूरी है। ट्रेनिंग जरूरी है। बगैर ट्रेनिंग के हर चीज़ नॉलेज नहीं होता, तो इसलिए हम जरूरी समझते हैं इसको। तो प्रैक्टिकली ट्रेनिंग जरूरी है या थ्योरी वाली ट्रेनिंग जरूरी है? सर प्रैक्टिकली वाली ज़रूरी है, जी। थ्योरी से नहीं, प्रैक्टिकल वाली ज़रूरी है। अच्छा, तो जो सामने से देख रहे हैं उनसे और आप क्या कहना चाहेंगे? अब सर हम ये कहना चाह रहे हैं, जैसे हम ट्रेनिंग ले रहे हैं जी। तो और भी भाई लोग ट्रेनिंग लें। तो जैसे आप इतनी दूर से आए, अमेठी से यहाँ पर सीखने आए और एक यूट्यूब पे आप देख के चले आए, जी जी तो बिल्कुल। आपके माइंड में हो सकता है पहले बहुत सारे क्वेश्चन होंगे कि मैं नई जगह जा रहा हूँ, जी जी नई जगह देखूंगा, ट्रेनिंग पता नहीं कैसी जी। वो प्रोवाइड कराएंगे हमें, जी जी पैसा भी मैं खर्च कर रहा हूँ। जी, तो जी। क्या यहाँ पे आके आप संतुष्ट हुए कि जो आपको चाहिए था वो यहाँ पे मिल गया या अभी कुछ कमी रह गई? सर हम ट्रेनिंग के लिए संतुष्ट भी हैं, वो कर भी रहे हैं, जी। समझ भी रहे हैं। जो भी कुछ आगे है वो भी हमें प्राप्त होगा। अच्छा, जी तो सर आपने हमें इतनी अच्छी बातें बताई और अपना कीमती समय हमें दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सर नमस्कार। भाई साहब आपका स्वागत है रविजन फार्मिंग लीडर में। जी सर। आपका नाम क्या है? मिथुन है सर। कहाँ से आए हैं आप? जिला हापुड़ से हूँ सर। कहाँ से सर? जिला हापुड़ से। जिला हापुड़ से। हाँ जी सर। तो जैसे आप पिग फार्मिंग में आना चाहते हैं, हाँ जी सर। और आपने यहाँ से ट्रेनिंग ली है, अच्छा जी। तो आपको कैसा महसूस होता है? अच्छा महसूस होता है। तो जैसे आपने ट्रेनिंग ली तो उसमें आपने क्या क्या सीखा यहाँ पर? यहाँ पे सभी सीखा, फीड खिलाना और बदिए करने भी, मेडिसिन लगाना भी। भाई साहब आपका स्वागत है रविजन फार्मिंग लीडर में। तो आपका नाम क्या है सर? सर मेरा नाम शिव प्रसाद। तो कहाँ से आए हैं सर आप? हम सर अमेठी से आ रहे हैं। अच्छा, आप भी अमेठी से आए हुए हैं। तो ट्रेनिंग लेने से पहले आप वर्तमान में क्या कर रहे थे? सर मैं पोल्ट्री फार्म का काम कर रहा था। अच्छा, अभी हो रहा है। फिलहाल में चल रहा है चल पोल्ट्री रहा है, फार्म। चल तो रहा है। उसके साथ के साथ आप ये एडिशनल वर्क पिग फार्मिंग का भी करना चाहते हैं? हाँ हाँ जी तो सर जैसे आप यहाँ पर आए ट्रेनिंग लेने, जी। तो आपको यहाँ पे ट्रेनिंग लेने के बाद में क्या क्या बेनिफिट्स दिखाई दिए? हमको सर बेनिफिट बहुत दिखाई दी। मैंने यूट्यूब पे तो बहुत देखा, जी। लेकिन यहाँ आने के बाद आने ये सोचा कि अगर ट्रेनिंग करते हैं तो कुछ तो हासिल होगा ही। बिल्कुल बिल्कुल। तो यहाँ आए तो जब देखा तो मान लियो मैं बधियाकरण सीखा, अच्छा, आपने करके देखा तो कोई प्रॉब्लम हुई? नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं, जैसे फर्स्ट टाइम आपने क्या हुआ तो दिक्कत आती है बहुत सारे लोगों को। पहले करके हमको दिखाया, फिर दूसरे का मैं किया। अच्छा, अपने हाथ से करके देखा। हाँ कुछ अनुभव पहले से था। अच्छा। हाँ हाँ, जी। ऐसा नहीं था कि एकदम नहीं मालूम था, कुछ हाँ। अनुभव था, लेकिन फिर भी अगर जैसे अब नए के हिसाब से जी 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 हाँ, क्योंकि फर्स्ट टाइम पिग फार्मिंग में तो पहली बार आ रहे हैं आप। जी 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 तो उस हिसाब से किया और डिवाइडनिंग किया जी। और जो है टीथ कटिंग की होगी आपने? हाँ वो और पूंछ काटा, अच्छा, टेल काटने वाला भी आपने किया? दांत काटा, जी। ये सब कर चुका हूँ। और ये जो डिलीवरी होती है, जी उसको मादा बच्चे देती है? उसको मैंने किया, अपने हाथ से किया है जी। माल आने गाय भैंस का तो देखा था, किया था, लेकिन इसका भी किया। अच्छा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं? बढ़िया नहीं काम है। सर कोई प्रॉब्लम नहीं है, आसानी से मैं कर लूँगा। बस यह है कि अनुभव होना जरूरी है। अच्छा, अभी हम जैसे फीड की बात करें जी। तो आपको फीड में यहाँ पे तो दोनों चीज समझाई गई होंगी। यहाँ तो सर जिस हिसाब से यहाँ अगर बताया गया तो हमको तो लगता है कि होटल वेस्ट बहुत अति सुंदर है। अच्छा, वो ज्यादा बढ़िया है। तो क्या आपके वहाँ पे होटल वेस्ट है? हाँ कोशिश करेंगे, है सर। वहाँ पर हो जाएगा जी आपका? जी तो आप फार्म को अच्छे से चला सकते हैं? चला सकते हैं सर। तो अब आपको हिम्मत आ गई है आपके अंदर? हिम्मत आ गई सर। मैं आने 7 साल हो गया पोल्ट्री चलाते, लेकिन ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिल पा रही पोल्ट्री में? जी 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 तो इसलिए मैं सोचा कि हम पिग फार्मिंग अगर कर लेते हैं जी। तो मैं ऐसा नहीं है कि उसमें अपना हाथ नहीं बटाऊंगा, मैं बराबर उसमें अपना हाथ बटाऊंगा। अच्छा, तो जैसे राजा आकाश त्यागी जी का द किंग फार्म है, जी जी तो यहाँ पे जो सुविधाएं हैं जी। आपके रहने की, खाने की, ट्रेनिंग लेने की, प्रैक्टिकली थ्योरी, वो कैसी है? बहुत सुंदर थी सर। कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? कोई प्रॉब्लम, बहुत अच्छा था। तो ये आपके कितने 5 दिन आपके बीत चुके हैं? जी 5 दिन तो बढ़िया से बीते और सब हाँ, कुछ समझ में बहुत आया। बहुत अच्छा से बीता। तो सर हम यही आशा करते हैं आप अपने अमेठी जाएं और अच्छे से अपने फार्म को रन करें, जिससे कि हम फिर आपके फार्म पे आएं और आपकी भी वीडियो बनाएं। नहीं सर कोशिश तो भरपूर करेंगे। बिल्कुल सर। ऊपर वाला अगर साथ देगा तो भरपूर कोशिश सर आप मेहनत करेंगे तो ऊपर वाला भी साथ देगा। जी, जी। और एक हमारा एक कोटेशन है हमारे चैनल की, जी। भुला दे डर कुछ अलग कर।
तो डर को भुला के कुछ अलग करना है, आगे आगे बढ़ते चले जाओ। जी जी जी, तो सर आपने ये जानकारी दी उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। थैंक यू सर। आकाश जी, हमने बात की जो आपके यहाँ पे कैंडिडेट्स आए, जी बड़ा ही अच्छा उनका एक्सपीरियंस है आपके ट्रेनिंग से रिलेटेड। तो अगर हम बात करें जो आगे से किसान देख रहे हैं, उनको अगर फार्मिंग स्टार्ट करनी और ट्रेनिंग लेनी है जी। तो वो कब रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और नेक्स्ट ट्रेनिंग कब रहेगी आपकी, और कितने लोगों की आपकी ट्रेनिंग रहेगी? सर नेक्स्ट बैच जो है वो 2 मार्च से 6 मार्च का रहेगा, अच्छा और उसमें 5 विद्यार्थियों के लिए जगह है। अच्छा, 5 केवल? हाँ, जी। 5 ट्रेनी आ सकते हैं, अच्छा, और 2 मार्च से और 6 मार्च के लिए आप फरवरी में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो सर आप थोड़ा सा उनको डिटेल में थोड़ा फीस के बारे में भी बता दीजिए। सर देखिए, 5 डेज ट्रेनिंग सेशन है, 5 दिन का जो ये पीरियड है, जी। जो ये प्रशिक्षण सत्र है, ये 5 दिन का है। अच्छा इसमें 6500 रुपये। अच्छा, 6500 रुपये की फीस है इसमें? हाँ, 6500 रुपये की हमारी फ़ीस है। जी। उसमें आपके रहने की और खाने की व्यवस्था सब फार्म की तरफ से ही रहेगी, अच्छा और 6500 रुपये का रजिस्ट्रेशन चार्ज है। इसमें क्या है कि इसमें हाफ पेमेंट आपको पहले हमारे पास जमा करानी है रजिस्ट्रेशन के टाइम पे? जी। रजिस्ट्रेशन से पहले जी। जब आप हमारे पास कॉल करेंगे, जी तो कॉल करके हम आपको अपनी अकाउंट डिटेल शेयर कर देंगे। जी। उसमें आप 50% पेमेंट पहले जमा करा दीजिए, जिससे जी। कि आपकी सीट बुक हो जाएगी। अच्छा और फिर 50% पेमेंट आप जब यहाँ पर ट्रेनिंग करने के लिए आएंगे जी। तो उस समय आप जमा करा सकते हैं। तो त्यागी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने ये जानकारी दी। जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। जी। तो किसान भाइयों, आपने जैसा कि राजा जी से बात करी और उनसे जाना कि किस तरीके से वो ट्रेनिंग यहाँ पर देते हैं, और यहाँ पे जो कैंडिडेट्स आए हुए हैं उन्होंने भी अपना अपना एक्सपीरियंस शेयर किया हम सबके साथ में। तो अगर आप भी ट्रेनिंग करना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं और ट्रेनिंग ले सकते हैं। अगला नेक्स्ट सेशन उनका 2 मार्च से 6 मार्च तक रहेगा। आप रजिस्ट्रेशन करा के कन्फर्म कर सकते हैं अपनी सीट। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रमन त्यागी, रविजॉन फार्मिंग लीडर से।